Godrej EDGE Pro model RD PP 190 PDS. Problem working. खत्म नहीं हुआ। ये जब बंद होगा तभी करंट मारता है। ये जब बंद हो जाता है क्या कंप्रेसर, तभी करंट आता है। मतलब ये जो लाइट बंद होता है, जैसे कंप्रेसर बंद होता है नहीं क्या ऑटोमेटिकली, तब पावर आएगा और जैसे चालू होएगा तो बंद नहीं आएगा। क्यों ऐसा देखिए? नहीं होगा। पानी गया है इसमें, पानी गया इसके लिए लगता है। देखिए इधर पानी कैसे गिरा। ऐसा तो है, ऊपर ढक्कनवा पे भी है। हाँ तो ढक्कन की वजह से आता है ना क्या। नहीं आ रहा। आ रहे ना क्या, नहीं आ रहा। और सब जगह में आएगा, इधर भी आएगा। इसको आगे ले देख। हमने रेड को ब्लैक में और ब्लैक को रेड में कनेक्ट किया है। हमने सप्लाई को अलग कर दिया, अभी चालू करके चेक करते हैं। हमने वायर चेंज किया है। प्रॉब्लम ये बोर्ड में जो है सप्लाई रॉन्ग साइड में आ रहा है। बटन बंद करने के बाद भी आ रहा है सप्लाई। स्विच अलग लगाए हैं। स्विच अलग नहीं है, करंट अलग, सप्लाई अलग दिया। सप्लाई अलग कर दी। हाँ तो इसके लिए प्रॉब्लम हो रहा है। लगा तो पूरा घर में पानी आएगा। ठीक है, अभी चालू होने के बाद मालूम पड़ेगा। ओके।